हे भगवान, हमारा तो ये बनाया हुआ समोसा सब खराब हो गया है बूनी बारका में। अब हम कैसे रहेंगे, हमारे बाल बच्चे कैसे जिएंगे। टूनी चिड़िया यह सोच ही रही थी, तभी जोर जोर से बारिश होने लगती है। टूनी चिड़िया का सारा समोसा बेकार हो जाता है, फिर भी उसने कुछ हिम्मत जुटा करके सोच रही थी कि चलो इसे बेच ही। अरे अरे चिड़िया बहन, ये कितने का समोसा है, ये तो बेकार हो गया है, कुछ सस्ते में दे दो। कौवी बहन, ये बेकार नहीं हुआ है, ये बहुत ही सुंदर और स्वादिष्ट समोसा है। आप खाओगी तो बहुत ही स्वस्थ लगेगा और अच्छा भी लगेगा। ये बहुत ही बढ़िया समोसा है, हमने बहुत मेहनत करके बनाया है। आप चाहो तो खा करके एक बार देख सकती हो, खूब सुंदर बना है। आप खा लो, उसके बाद ही पैसा देना। ये बहुत ही सुंदर समोसा मैं बनाती हूँ, अपने बच्चों के लिए भी और जनता के लिए भी।